और इसी तरीके से जैसे मैंने अर्ज़ किया कि एक और जैतून का नुस्खा है, वो भी आपको हम बताते हैं, जो दमे के लिए ये बेहतरीन चीज़ है। वो जो मैंने अभी बताया था कि रोगन जैतून जो है इसमें 2 टेबल स्पून है और मुनक्का जो है वो 11 अदद हैं। ये आपने करना ये है कि इसमें मुनक्के को पीस कर इसमें जैतून का तेल मिलाकर खाएं, और ये आप यकीन मानें जिस वक्त दमे का दौरा हो रहा हो उस वक्त जो इस्तेमाल किया जाए। ये नुस्खा भी बहुत अच्छा है, और जो मैंने रोगन जैतून और पानी को गर्म करने का तरीका बताया उसे भी अगर आप मुनक्के के साथ पिएंगे तो आपको फौरी तौर पर आपका दमे का जो दौरा है वो रुक जाता है।